सरकारी नौकरियों की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संचित और आपका gvtjob.com के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। हम आपके लिए हर रोज नई जॉब रिलेटेड वीडियोस लेकर आते हैं जिसमें हम आपको आई हुई सभी नौकरियों की जानकारी देते हैं। तो आज हम आपके लेकर आए हैं मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन में निकली हुई भर्ती के बारे में। मेट्रो रेल ने हाल ही में ही तहसीलदार, डिविजनल तहसीलदार और सर्वेयर के पोस्ट के लिए अधिसूचना प्रकाशित की है। सभी नौकरी चाहने वालों को इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए आमंत्रित किया गया है। पात्रता विवरण और आवेदन प्रक्रिया इस प्रकार है। दोस्तों, यदि आपको इस पोस्ट को अप्लाई करना है तो आपको मिनिमम 12th पास होना जरूरी है और बैचलर्स डिग्री प्राप्त उम्मीदवार भी इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। इस पोस्ट को अप्लाई करने की आपकी मैक्सिमम एज लिमिट है 45 इयर्स और एज रिलैक्सेशन यहाँ अप्लीकेबल है, तो आप वो चेक कर ले। इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए आपको किसी भी तरह की एप्लीकेशन फी भरना अनिवार्य नहीं है, यानी कि ही एप्लीकेशन फी फ्री है। सिलेक्शन प्रोसीजर इंटरव्यू के द्वारा होगी और उसके बाद उम्मीदवार को सिलेक्ट किया जाएगा, यानी यहाँ वॉक इन इंटरव्यू के द्वारा सिलेक्शन होने वाला है, ये कृपया आप जान ले। उम्मीदवार को पे स्केल मिलेगा 30,000 पोस्ट 1 के लिए और 23,000 पोस्ट 2 के लिए और 22,000 पोस्ट 3 के लिए पर मंथ। ग्रेड पे एज पर रूल्स लिखा है, यानी ऑर्गेनाइजेशन के नियमों के अनुसार उम्मीदवार को ग्रेड पे मिलेगा। और यदि आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो आप ऑनलाइन तरीके से अप्लाई कर सकते हो, पर सिलेक्शन वॉक इन इंटरव्यू के द्वारा होगी। यदि आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है तो आपको सिर्फ यहाँ पर क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे पीडीएफ ओपन हो जाएगा जिसमें आप जानकारी पा सकते हो। और उसके पहले जॉब लोकेशन देख लेंगे। जॉब लोकेशन है ऑल ओवर इंडिया, यानी यदि आप इस पोस्ट को अप्लाई करते हो और सिलेक्ट हो जाते हो तो आपकी जो पोस्टिंग होगी वो भारत के किसी भी कोने में हो सकती है, ये कृपया आप जान ले। लास्ट डेट इस पोस्ट को अप्लाई करने की है 31 अक्टूबर 2017, यानी 31 अक्टूबर 2017 तक आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं, यानी अप्लाई कर सकते हैं, यानी ये वॉक इन इंटरव्यू के द्वारा होने वाली है। तो आपको 31 अक्टूबर को वॉक इन इंटरव्यू के लिए जाना होगा। जो एड्रेस यहाँ दिया गया है, एड्रेस हम आपको बताएंगे, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको एड्रेस मिल जाएगा, तो हम आप पीडीएफ ओपन करेंगे तब देख लेंगे। तो ये आपको सबसे पहले बैंगलोर में होने वाली है भर्ती। तो जो भी उम्मीदवार बैंगलोर से जल्द इस पोस्ट को अप्लाई करें। और सबसे पहले आपको ये फॉर्म भरना पड़ेगा। एप्लीकेशन फॉर्म इस प्रकार है और ऑफिशियल पीडीएफ में क्या दिया है हम देख लेंगे। उसके अंदर आपको जॉब की जानकारी दी है। बैंगलोर मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन में भर्ती होने वाली है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटक इज स्पेशल पर्पस व्हीकल इंट्रोड्यूस्ड विद द रिस्पांसिबिलिटी ऑफ इम्प्लीमेंटिंग मेट्रो रेल प्रोजेक्ट, यानी जो होने वाले डिटेल्स बताई गई है। और तहसीलदार बैचलर्स डिग्री शुड बी सर्व एज ए ग्रेड 1 तहसीलदार इन स्टेट गवर्नमेंट फॉर एटलीस्ट 2 इयर्स, यानी एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स के लिए पोस्ट है। डिवाइड तहसीलदार शुड हैव सर्व्ड एटलीस्ट तहसीलदार, यानी जो पहले से ही डिविजनल तहसीलदार रह चुके हैं उनके लिए पोस्ट है। फ्रेशर्स इस पोस्ट को अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि ये जो पोस्ट है इनके लिए उम्मीदवार को एक्सपीरियंस्ड होना जरूरी है और प्रायर एक्सपीरियंस भी चाहिए। तो जो भी उम्मीदवार इस पोस्ट को अप्लाई करना चाहते हैं कृपया जान ले कि ये आप फ्रेशर्स के लिए नहीं है। यदि आपको फ्रेशर्स को जॉब चाहिए तो आप हमारे पिछले वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको बहुत से फ्रेशर्स के लिए जॉब मिलेंगे। हमने बहुत से स्पेशल फ्रेशर्स के लिए जॉब अपलोड किए हैं हाल ही में ही। तो जो भी उम्मीदवार एक्सपीरियंस है वही इस पोस्ट को अप्लाई करिएगा। तहसीलदार के लिए कितना पेमेंट मिलेगा वो आपको यहाँ दिया गया है, आपने हमको पहले ऐसे ही बताया है। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के बेसिस पे अपॉइंटमेंट होने वाली 1 से 3 साल के लिए और सिलेक्शन वॉक इन इंटरव्यू के द्वारा होगी और इस तरीके से जॉब की भर्ती होने वाली है। ऐसी जॉब्स की जानकारी यदि आपको पाते रहना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन प्रेस करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें। यदि आप बेल आइकन को प्रेस करते हो तो हमारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आएंगे और सबसे पहले आपके सुझाव हमें कमेंट में भेज सकते हो। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको हमें आशा है कि पसंद आई होगी। ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक करें और आपके दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए